अरे कश्यप भाई, आ रोटी खा ले। अरे नहीं यार, मैं टिफिन नहीं लाया, आप लोग खाओ। अरे आ यार, इसमें से एक रोटी खा ले। अच्छा ठीक है, आ रहे हैं। ए जी, खाना लाए हैं। क्या लाई हो? आपका फेवरेट मुर्गा बना के लाए हैं। ठीक है। लीजिए। सब तेरी माँ का, मेरे रहते तुम लोग आलू सब्जी खाएगा रे? फेंक इसको। ए मुर्गा खा। बहुत दोगला बात है। कैसा लगा मुर्गा? ओ भाई मन